दोस्तों, आपने दुनिया के कई खतरनाक और डरावने जंगलों के बारे में सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको दुनिया के सबसे खतरनाक जंगलों में से एक दारियन गैप के बारे में बताने जा रहा हूं। यह जंगल पानामा और कोलंबिया के बीच स्थित है और लगभग 160 किलोमीटर लंबा है। यह इलाका बेहद दुर्गम और खतरनाक माना जाता है। यहाँ पर जहरीले सांप, चीता, मगरमच्छ और खतरनाक कीड़े मकोड़े पाए जाते हैं, जो इस जंगल को और भी डरावना बना देते हैं। लेकिन दारियन गैप को खतरनाक बनाने का सबसे बड़ा कारण है कि इसे मानव तस्करी और ड्रग तस्करी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर कई सशस्त्र समूह और डकैत गिरोह सक्रिय रहते हैं, जो इस रास्ते से गुजरने वाले यात्रियों के लिए बेहद जानलेवा साबित हो सकते हैं। इसलिए दारियन गैप को दुनिया के सबसे खतरनाक इलाकों में से एक माना जाता है।